ये पेड़ है धम्मन का, जिसकी टहनियों पर लगे पत्तों के रूप में जो घास होता है पशुओं को काफी ज्यादा पसंद आता है और थोड़ा बहुत दूध भी बढ़ाता है। इस पेड़ की खास बात ये है कि सर्दियों में जब हरा चारा नहीं होता है तो ये चारा ही हरे चारे के रूप में नसीब होता है। सुबह की मिल्किंग करके पहले गाले वाला घास काटा और फिर ये पेड़ वाला। गोरी को चारा पानी करके और दूध लेकर घर को आ गया। इस खेत में अनवांटेड घास काट कर रखा था जो कि सूख गया था, तो आज इसे मैंने जला ही दिया। खेत के साथ में ही गाड़ा लगा था, डर रहता है कि कोई चिंगारी उस पर जाकर ना गिरे, इसलिए पानी डालकर अच्छे से आग को बुझा दिया।